तो दोस्तों आज हम लोग करने जा रहे हैं 10,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड और इस पीसी बिल्ड पे आपको मिनिमम 1 ईयर ऑफ वारंटी मिलेगा हर एक प्रोडक्ट पे और उसके साथ साथ यहाँ पे 1080p मॉनिटर होगा और उसके साथ साथ माउस कीबोर्ड भी होगा। तो चलिए आज का बिल्ड शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो कंपोनेंट मैं दिखाना चाहता हूँ वो है हमारा केस। तो यहाँ पे जो केस आता है वो है जेब्रोनिक्स का केस, जिसके साथ आपको इन बिल्ड एक 450 वाट का पावर सप्लाई मिल जाएगा। और बिलीव मी, ये जो 450 वाट का पावर सप्लाई है ये आपके लिए सही है। मतलब इस प्राइस रेंज पे आपको 1000 रुपए या फिर 1200 रुपए में जो पावर सप्लाई और उसके साथ साथ जो केस का कॉम्बो मिल रहा है इस बिल्ड के लिए परफेक्ट है। अभी चलिए नेक्स्ट कंपोनेंट जो है उसके साथ मैं जाना चाहता हूँ वो है हमारा हार्ड ड्राइव। देखिए स्टोरेज के बिना तो कुछ भी नहीं चलता है, तो यहाँ पे स्टोरेज आपके ऊपर है। तो ये डिपेंड करता है आप कैसे इसको यूज करेंगे, इस पीसी बिल्ड को यूज करेंगे 10,000 रुपए पे। तो मैं यहाँ पे पर्सनली सिलेक्ट किया है 320 GB का एक हार्ड ड्राइव, जो कि मेरे हिसाब से सही है, और वो भी WD वाला। तो चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट प्रोडक्ट की ओर बढ़ते हैं। अभी यहाँ पे जो प्रोडक्ट्स आने वाले हैं ये कॉम्बो प्रोडक्ट है। यहाँ पे आपको CPU, मदरबोर्ड और उसके साथ साथ रैम और उसके साथ साथ एक SATA केबल भी मिलेगा। अभी देखिए ये जो पूरा का पूरा सेट है ये 3,000 रुपये में हमें मिल रहा है। और यहाँ पे 2 GB DDR2 रैम और उसके साथ साथ कोड टू डुओ का प्रोसेसर मिल रहा है। अभी कोड टू डुओ का अगर से प्रोसेसर की बात करें तो सेकेंड हैंड मार्केट पे हमें कोड टू डुओ का प्रोसेसर 300, 400, 500, 600, 700 इस दाम पे मिल रहा है। ठीक है ना। तो यहाँ पे जो कॉम्बो ऑफर मिल रहा है उसके साथ साथ हमें 1 साल का मैन्युफैक्चरर वारंटी मिल रहा है, तो ये सही है ना। सेकेंड हैंड प्रोडक्ट से सब कुछ देखने के बाद मुझे तो ये सही लगा, तो इसके साथ ही बढ़िए। और इसका एक पीसी बिल भी मैंने बनाया है और वो काम भी कर रहा है। तो चलिए नो इशू मेरे तरफ से, आप भी समझ लीजिए नो इशू। और यहाँ पे जो हमारा अट्रैक्टिव कंपोनेंट था, मतलब 10,000 रुपए पे 1080p मॉनिटर कौन सा मैं लेना चाहता हूँ, वो है जेब्रोनिक्स का ये फुल एच डी 1080p मॉनिटर, जो कि 16 इंचेस है। मतलब लैपटॉप का जो डिस्प्ले होता है ना उसका ही साइज, मतलब स्टैंडर्ड लैपटॉप का डिस्प्ले 15.5 इंचेस का डिस्प्ले। तो जो भी हो, यहाँ पे जो आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है वो गेमिंग का तो बिल्कुल भी खराब मिलने वाला है। लेकिन अगर आप डेटा एंट्री का काम या फिर आप अगर मूवी वगैरह देखते हैं, सिर्फ मूवी वगैरह देखते हैं, आपको गेम खेलने का कोई शौक नहीं है, आप यहाँ पे आराम से कर सकते हैं। या फिर आप अगर घर पे इंटरनेट ब्राउजिंग करना चाहते हैं, अगर आपके पास दुकान है, दुकान पे टैली वगैरह लगाना चाहते हैं, टैली का सॉफ्टवेयर चलाना चाहते हैं, तो ये सही है, आप इसके साथ आराम से जा सकते हैं। मैंने जो बताया वही कंपोनेंट, बस और कुछ नहीं चाहिए। और इस बिल्ड पे हम लोग विंडोज 10 को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, आराम से चलेगा, नो इशू, नो इशू। और हम लोग ये देख चुके हैं। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अगर आप टेक्नोलॉजी के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं, स्पेशली पीसी के बारे में, और अगर इंजीनियरिंग के बारे में जानना चाहते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ साथ मेरा जो दूसरा चैनल है इंजीनियरिंग विद एनडी, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि उस पर बैक टू बैक इंजीनियरिंग से रिलेटेड, मतलब स्पेशली हाइड्रोलिक से रिलेटेड बहुत सारा वीडियोस आने वाला है, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। और हाइड्रोलिक मतलब सिर्फ मैकेनिकल चीज़ नहीं, वहाँ पे इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स सब कुछ है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड हैव ए नाइस डे।